الحمد لله وكفى وسلام على حبيبه المصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم بارگاہ رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں۔ اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد عدد الجود والکرم وعلیہ واصحابہ الکرام امنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ دائمۃ سرمدا ابدا۔ عزیزان گرامی وقار، جن حالات میں آج ہم جمعہ کی نماز ادا کرنے آئے ہیں، دنیا بھر میں قبلہ اول بیت المقدس کے معاملے کو لے کر ایک عجیب ماحول پیدا ہو چکا ہے، دنیا دو دھڑوں میں تبدیل ہے آج، اور یقیناً کیوں نہ اثر کرے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت المقدس جس زمین پر آباد ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان عالی شان کا مفہوم ہے، سید البقاع یعنی زمین کا جو سردار علاقہ ہے وہ بیت المقدس کا علاقہ ہے۔ مسجد اقصی جہاں پر آباد ہے اس کو سید البقاع کہا گیا ہے، اور یہ بھی روایت میں ملتا ہے سید الصخرہ، گنبدوں میں اگر کوئی سردار گنبد ہے تو وہ بیت المقدس کے لیے کہا گیا ہے، اور قرآن نے یہ فرمایا الذی بارکنا حولہ، مسجد اقصی کے متعلق فرماتا ہے رب تعالی کہ وہ مسجد اقصی جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں، لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنی نشانیاں انہیں دکھائیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی اس مقدس سرزمین جس کو ارض مقدس کہا گیا ہے، نام ہی میں مقدس موجود ہے، اور یہ آج سے نہیں بلکہ روایت میں ہے خانہ کعبہ کی تعمیر کے فوراً بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر فرمائی، اور ہزاروں انبیاء اکرام علیہ السلام کا وہ قبلہ رہا، اور وہ ان کی مرکز عبادت بھی رہا، اور ایک نہیں تقریباً 30,000 کے قریب انبیاء اکرام علیہ السلام مسجد اقصیٰ کے ارد گرد دفن ہیں آرام فرمائے۔ جہاں اللہ کا ایک ولی دفن ہوتا ہے وہ برکت کی جگہ ہے، اور جہاں 30,000 نبی دفن ہوں اور وہ بھی اولو العزم پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت زکریہ علیہ السلام، یہ سب وہ انبیاء اکرام علیہ السلام ہیں جو رسولان اعظام بھی ہیں، شریعت والے ہیں، یہ سب بیت المقدس کے ارد گرد ہیں۔ یہاں پر کچھ بھی اثر ہونا پوری دنیا پر بھی اس کا اثر پڑتا ہے، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں جو حالات پوری دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، اور چاہے وہ یورپ ہو کہ امریکہ ہو، افریقہ ہو کہ رشیا ہو، عرب ممالک ہو کہ ہند ہو، ان سب کو کچھ نہ کچھ کہنے کی آج ضرورت پیش آ رہی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایسا سینٹر ہے، ایسا تقدس ہے وہاں پر، جس میں پوری دنیا انوالو ہو ہی جاتی ہے، اور برسوں سے لے کر وہ جنگ کا میدان رہا، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیت المقدس کے لیے کیا فرمایا، صحابہ نے جب اس زمین کے بارے میں پوچھا تو میرے آقا نے فرمایا وہ حشر و نشر کی جگہ ہے، حشر و نشر کی جگہ ہے، یعنی قیامت کے قریب سارے لوگوں کو ادھر ہی ہانک دیا جائے گا، اور قیامت وہیں آنی ہے، حشر و نشر کی جگہ ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اور فرماتے ہیں میرے آقا ہو سکے تو تم جا کر اس میں نماز پڑھ لو، اس لیے کہ اس کی ایک نماز دوسری مسجدوں کی 1,000 نمازوں سے افضل ہے۔ یہ مسجد اقصی کے متعلق میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے۔ پھر صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اگر کوئی جا نہ سکے میرے آقا بیت المقدس اور نماز پڑھنے کی اس کو استطاعت نہ ہو وہاں جا کر تو کیا کرے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کم از کم تیل کا ہدیہ تو بھیج دے تاکہ وہاں چراغ جلانے کے کام آئے۔ یہ حدیث پاک میں ابن ماجہ کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس فرمان عالی شان کے مطابق میں آج آپ تمام ہی حضرات سے یہ گفتگو کرنا چاہوں گا کہ میرے عزیزو،
ये सिर्फ फिलिस्तीन और इसराइल का मसला नहीं है, ये इस्लाम और कुफ्र का मसला है और पूरी दुनिया के लिए है, पूरी दुनिया के लिए। अगर वो हकीकत की निगाहें रखती हैं, चाहे वो किसी भी कौम से वाबस्ता हो, चाहे वो कोई भी दीन और धर्म से ताल्लुक रखते हो, मैं उनसे कहता हूं अगर ऐनक तुम्हारे ऊपर झूठ की नहीं पड़ी है तो आंखें खोल कर देख लो जुल्म और बर्बरियत किस जगह है और हक के लिए लड़ने वाले कौन हैं। ये हर एक मुनसिफ मिजाज आदमी भी आज पहचान सकता है कि कौन निहत्ता मारा जा रहा है और कौन सुपर पावर ताकत पर खड़े होकर अपने मजलूम होने का दावा कर रहा है। हर दुनिया का इंसाफ पसंद आदमी आज बोल सकता है, लेकिन ये दौर भी इम्तिहान का है। जितने कीड़े मकोड़े दिल में बुग्ज़ और अदावत रखते हैं इस्लाम के, वो जालिमों के साथ खड़े हुए नजर आते हैं, आज जालिमों के साथ खड़े हुए नजर आते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों आप अपनी ओपिनियन अपनी राय क्या रखते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दुनिया क्या कहती है इससे मुझे गरज नहीं, तुम्हारा ताल्लुक तुम्हारे नबी पाक के फरामीन से है। खबरदार खबरदार, तुम कभी उन जालिमों की हिमायत में ना आना, वरना कुरान कहता है वला तरकनू, अल्लाह ताला फरमाते उस तरफ तुम तवज्जो भी मत करना, झुकाव भी मत रखना जिस तरफ जालिम गए, जिस तरफ जालिम गए हैं उस तरफ झुकाव भी मत रखना। और आज कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया तुम्हारे पास बहुत आ गई चकाचौंध दुनिया देखकर, जैसे इमारात वाले हुए, मुत्तहिदा अरब इमारात, दुबई जैसे आज इंटरनेशनल सिटी उनके पास मिल गई है, पूरी दुनिया वहां पर तिजारत करने लग गई, बहरीन जैसे कंट्रीज, इनके पास दुनिया की फरावानी आ गई, तो आज वो ये समझने लग गए कि हमको मजलूम और गरीब फिलिस्तीनियों की मदद में बात नहीं करनी चाहिए, जो सुपर पावर ताकत है उसके साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि हमारी ट्रेडिंग का मसला है, हमारी तिजारत का मसला है। वो ये भूल गए कि उनका इस्लाम कहाँ है, उनके आबाओ अजदाद की रिवायत कहाँ है। लेकिन मैं आपसे कहता हूं उनके नक्शे पर चलकर कभी अपनी राय को बदलना देना। बाज मुसलमानों में ये गुफ्तगू फैली हुई है कि क्या हम ही मुसलमान हैं हिंदुस्तान के, क्या हम ही लोग हैं जो अपनी राय बनाए, वो बड़े बड़े लोग हैं, अरब लोग हैं और बड़े बड़े मशायख हैं वहां पर, उन लोगों ने राय अलग बनाई है, वो दुनिया के और पैसों के पुजारी बन गए हैं, उनके यहां नफ्स गालिब आ चुका है और शैतान का उनके ऊपर गलबा है, वो हक नहीं देख रहे हैं। मेरे अजीजों, कहीं तुम अपनी राय इस तरह बना लिए तो हदीस को झुटलाने वाले होंगे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाता हूं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तज़ालु इसाबतु मिन उम्मती युकातिलून अला अबवाब दिमश्क व मा हौलहा व अला अबवाब बैतिल मुकद्दस ज़ाहिरीन अलल हक। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ला यदुरहुम खुज़लान मन खज़लहुम ज़ाहिरीन अलल हक इला अन तकूम अस्साअ। मेरे आका फरमाते हैं क़यामत तक मेरी उम्मत में एक जमात ऐसी होगी जो दिमश्क के दरवाजों पर और बैतुल मुकद्दस के दरवाजों के अतराफ में हक के लिए खड़ी रहेगी क़यामत आने तक। और हुज़ूर पाक ने यह भी फरमाया, मेरे आका मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, हुज़ूर फरमाते ला यज़ुर्रहुम खुज़लानु मन खज़लहुम, मेरे आका फरमाते हैं दुनिया के बड़े बड़े धोखा देने वालों का धोखा उन्हें कुछ असर नहीं करेगा, उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आज बड़े बड़े पेट्रोल मिसाइल दाग करके अगर वहां के इलाकों को खत्म करने का दावा कर रहे हैं तो मुझे मेरे नबी के फरमान पर यकीन है ये कभी नहीं हो सकेगा, कभी नहीं हो सकेगा। कुछ इमारतों के गिर जाने और कुछ बच्चों के और कुछ लोगों के कत्ल हो जाने का नाम ये जीत और फतह नहीं है। मेरे अजीजों, आज हम उन जालिमों को देख रहे हैं जिनका दावा था कि दुनिया में उनसे बेहतर डिफेंस ताकत किसी के पास नहीं, उनसे बेहतर बंकर किसी के पास नहीं, उनसे बेहतर सायरन बजाने की ताकत किसी के पास नहीं, पूरी दुनिया को जहरीले हथियार बेचने वाली ताकतें। आज हमने ये भी देखा है कि सिर्फ महज एक छोटी सी जमात से इनके हाथ पैर ढीले नजर आते हैं और इनके जिस्मों में कपकपी नजर आती है,
पूरी ताकत तुम्हारी एक जगह। मैं भी चंद दिनों कबल उमरा में था जब ये पढ़ रहा था कि एक छोटी सी जमात जिसको पूरी इंटरनेशनल दुनिया मिल करके आतंकवाद घोषित करती है, अमेरिका हो, यूके हो और दूसरी बहुत सारी ताकतें, वहां पर फिलिस्तीनियों की हिमायत में लड़ने वाले उन मुजाहिदीन को ये आतंकवाद कहते हैं, टेररिस्ट कहते हैं, जो अपने छोटे से इलाके को बचाने के लिए अपनी जानें दे रहे हैं, वो आतंकवाद हैं, वो टेररिस्ट हैं। उनके पास खाने पीने की चीजें नहीं रह गई, उनकी करंट सप्लाई बंद कर दी गई, उनका पानी बंद कर दिया गया, फिर भी वो आतंकवाद हैं। मेरे अजीजों, ये दुनिया का दुगला मेयार देखो आप। रशिया पूरे यूक्रेन को तबाह करता रहा, पूरा राख में बदल दिया। इन जालिम कुत्तों की जुबान पर कभी नहीं आया कि रशिया आतंकवाद है या रशिया टेररिस्ट है। ये मीडिया में भौंकते रहे रशिया और यूक्रेन की वार चल रही है, जमीन का मसला है। अरे हजारों लोगों को रशिया राख में बदल कर रख चुका है, क्यों नहीं बोलते उसके मुतालिक, क्यों नहीं कहते कि वो आतंकवाद है? इसलिए कि ये जालिम दज्जाली मीडिया जितने हैं, इन्हें पता है इनके बाप दादाओं से बड़ी ताकत उसके पास मौजूद है। ताकतों की पूजा करना और बड़ी बड़ी ताकतों को सलाम करना, ये इनकी फितरत में दाखिल है। और हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हर वक्त ये फैसला रखते हैं कि जो गरीब है, जो मजलूम है, वो चाहे एक सिक्का भी ना रखता हो, हम उसकी हिमायत में हमेशा खड़े रहते हैं। ये इस्लाम की खासियत है। हम ताकत और कुव्वत और तख्त को देखकर किसी की हिमायत में नहीं खड़े होते, बल्कि हक और बातिल को देखकर। अगर मजलूम छोटी सी जगह पर भी है तो हम उसके साथ खड़े हैं, इस्लाम में हो या ना हो, अगर वो मजलूम है तो उसकी आवाज हम उठाते हैं। अजीजा ने ग्रामी वकार, जिसको अपनी ताकतों पर खूब भरोसा था, मैं एक बात अर्ज करता हूँ, मुसलमानों आज जागने की जरूरत है, बेदारी की जरूरत है। तुम्हारे दिमागों पर ये पट्टी डाली गई है और ये बिठाया गया है, उनके पास बहुत बड़ी बड़ी ताकतें हैं, तुम्हारे इधर उधर करने से कुछ नहीं होता, तुम्हारी आवाज उठाने से कुछ नहीं होता। रब तबारक व तआला ने तुम्हें यह जाहिर कर दिया कि मैं अभी पढ़ रहा था उस छोटे से इलाके में गजा पट्टी में बड़ी बड़ी दुनिया की चार तंजीमें, खुफिया खबर रसा एजेंसियां मौजूद हैं जो उनकी खुफिया खबरें हर वक्त पहुंचाती हैं। वो इजराइल की भी है, अमेरिका की भी है और सऊदी अरब की भी है और इजिप्ट की भी है। चार बड़े बड़ी कंट्रीज की खुफिया एजेंसियां काम कर रही हैं और सब की सब खबर खुफिया खबर रसा एजेंसियां फेल हो गई, नाकाम हो गई। उसके बावजूद इजराइल के दरिंदों को यह वहशतनाक चीज देखनी पड़ी। दुनिया आज इसमें हैरत में है कि ऐसा कैसे हो गया, ऐसा कैसे फेल हो गया, ये सिस्टम कैसे काम नहीं कर सका, हमें पहले से इत्तिला कैसे नहीं मिली। मैं कुरान पढ़ करके बताता हूँ, मेरा रब फरमाता है वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। काफिर मंसूबा बनाते हैं और अल्लाह खुफिया तदबीर करता है और अल्लाह की खुफिया तदबीर गालिब आती है। अल्लाह करीम जब खुफिया तदबीर फरमाता है, सारे सिस्टम फेल हो जाते हैं, दुनिया की ताकतें हेच हो जाती हैं। आप कभी ये मत समझना कि दुनिया के पास बहुत बड़ी ताकतें हैं। नहीं मुसलमानों, ईमान इसका नाम नहीं है। इकबाल ने बहुत पहले कहा था, अल्लाह को पामर्द ये मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। उनके पास यूरोप की मशीनों का सहारा है, लेकिन मुसलमान को अपने रब की ताकत पर भरोसा है। मेरा रब गालिब हिकमत वाला है और वो कुदरत वाला है। जिस वक्त रब ताला चाहे, क्या आपने तारीख नहीं पढ़ी, वो अगर अपने रबी अपने नबी की हिफाजत करना चाहे तो मकड़ी के जाल से हिफाजत करता है, कबूतरी के अंडे से हिफाजत करता है, वो अपने हबीब की हिफाजत करना चाहे और किसी नबी की हिफाजत करता है, मछली के पेट में रख करके यूनुस की हिफाजत कर रहा है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल करके भी उस तपिश से बचा
रहा है और इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन पर छुरी चल रही है, फिर भी उस छुरी से बचाने वाला मौला कौन है? और समंदर में उतर जाने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम की बड़ी फौज को रास्ते देने वाला मौला कौन है? आप जानते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग से बचाने वाला, यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में जिंदा रखने वाला, मूसा अलैहिस्सलाम को समंदरों में रास्ता देने वाला वही खुदा है जो अपने हबीब को कुफारे मक्का के हर जुल्म से बचाने वाला, उनके रात के मंसूबों को खाक में मिलाने वाला, मेरे हबीब को उन काफिरों के सामने से ऐसे गुजारने वाला कि वो काफिरों की आंखें हमेशा के लिए अंधी होकर रह जाएं। वो मौला कल भी था, आज भी है और हमेशा रहेगा। वो अल्लाह हय व कय्यूम है, उसकी जात पर तवक्कुल रखो, यकीन रखो। आज दुनिया के इन हालात को देखकर मुसलमानों का ईमान और मजबूत हो जाए, और मजबूत हो जाए। आप ये सोचते होंगे हमें क्या करना चाहिए, हम यहाँ बैठ कर क्या करें। मैं तो इस बात को कहूंगा, आप व्हाट्सएप जिहाद में मसरूफ ना रहे, इधर की उधर चीजें शेयर करते हुए घर में बैठ कर के रात भर अपनी मुरगन गिजाओं में और बिस्तरों पर सोते रहे। नहीं, अगर तुम्हारा दिल रोता है किसी एक बच्चे की आह पर तुम पहुंच तो नहीं सकते, लेकिन किसी गरीब की एक दर्द पर तुम्हारा दिल रोता है, अल्लाह की बारगाह में वो भी लिखा जाता है, वो भी लिखा जाता है और तुमको उनके शरीकों में शुमार किया जाता है। तो हम अगर रिक्कत के साथ बैठ करके दुआ करते हो, सोचो आज आप अपने घर में हैं, तुम्हारा बेटा निकला, जवान बेटा निकला, उसकी खबर आई कि अचानक उसकी लाश कहीं तड़पती हुई नजर आई। जैसे खबर सुनोगे तुम्हारा खाना पीना हराम हो जाता है, तुम्हारे घर बार का चैन और सुकून गारत हो जाता है। क्या होता है जब अपना एक जवान बेटा कहीं किसी हादसे में इंतकाल होने की खबर भी आ जाए, बेचैनी और घर में कोहराम मच जाता है। ये चीज क्यों होती है? क्योंकि तुम्हारा ताल्लुक है, जिस्मानी भी रूहानी भी ताल्लुक है अपने बेटे से। और मेरे आका ने फरमाया, मसलुल मुमिनी कमसली जसद इज़ अश्तका अज़्वुन तुदा अलाहु साइरुल जसद बिस्सहरी वल हम्मा। मेरे आका फरमाते हैं पूरे मोमिन जितने भी दुनिया में हैं, सारे मोमिनीन एक जिस्म की तरह, मेरे आका फरमाते हैं एक जिस्म की तरह, अगर एक अज़्व को तकलीफ हो तो पूरे जिस्म में बुखार आ जाता है, एक अज़्व को तकलीफ हो तो पूरे जिस्म में बुखार आता है। आज तुम्हारी कैफियत ये होनी चाहिए, जिस वक्त इन हालात को देखो तुम्हारा दिल रोए, तुम्हारी बेकरारी बढ़ जाए, तुम्हारी बेचैनी बढ़ जाए और बारगाह रब्बुल इज्जत में गिड़गिड़ाओ कि मौला अगर हमारे बुरे अमाल की वजह से, हमारे गुनाहों की वजह से हमारे भाइयों पर अगर ये आफत आई है तो मैं तौबा करता हूँ, मैं बाज आता हूँ मौला, मैं अपनी हरकतों से तौबा करता हूँ। आज तुम्हें पता है ये आज का हादसा नहीं, इस दुनिया को मैं जितना कोसूं कम है, जो दुगली पॉलिसी रखते हैं, जो डबल स्टैंड रखते हैं, इनको जितना बोलूं कम है, मैं डरता नहीं हूं इस बात पर, लेकिन आज दिल भरा हुआ है उन मजलूमों की आवाज को सुन सुन करके, जिनके घरों पर रात भर बमबारी होती है, जिनके शहर का पूरा बादल पटाखों से नहीं मिसाइलों से रोशन दिखता है। मेरे अजीजों कैसी रातें वो गुजारते हैं, माँ रात को अपने बच्चे को गले से लगाकर सोती है, उसको यकीन नहीं होता सुबह तक मेरा लाल मेरे साथ रहेगा, उन्हें पता भी नहीं उनके दरवाजों पर मौत दस्तक दे रही है, 5,000 से ज्यादा रॉकेट दाग करके अभी भी खत्म नहीं किया गया, और जुल्म इतना होने के बाद हैरत होती है इस दुगली दुनिया पर। मीडिया में बार बार ये कहा जाता है उन आतंकियों का खात्मा किया जा रहा है, आतंकवादियों को नीस्त तो नाबूद किया जा रहा है, जिनकी जमीन पर 70 साल से कब्जा करके बैठा है, दुनिया उस पर कुछ नहीं बोलना चाहती। आपको पता है हिस्ट्री जिन्होंने पढ़ा नहीं वो आज भोंक रहे हैं, जिनको तारीख मालूम नहीं है वो टिप्पणी देने की कोशिश कर रहे हैं, इनको अपने बाप दादाओं की तारीख नहीं मालूम, ये फिलिस्तीन की तारीख पर चल पड़े। पता है 1917 में सिर्फ 4,000 यहूदियों को रहने की इजाजत दी गई थी, जब ये पूरी दुनिया से मारे मारे घूम रहे थे, इनके लाखों यहूदियों को मारकर खत्म किया गया था, उस वक्त फिलिस्तीन में 4,000 यहूदियों को पनाह दी गई थी, और ये 4,000 से बढ़ते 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 पूरी दुनिया से हिजरत करके आते रहे,
1948 में इन्होंने अपने मुल्क का ऐलान कर दिया। दुनिया को ये नहीं पता है, आज सब पता है, नक्शा देख देख करके सब शेयर कर रहे हैं। 1970 में इतना था इजराइल, 40 में इतना हो गया, फिर 67 में इतना हो गया, सब शेयर कर रहे हैं। तुम्हारी अकल मारी गई है जब देख रहे हो कि एक जालिम आदमी किसी के जमीन पर कब्जा करता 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 पूरा बढ़ गया। अब जो मजलूम थे उनकी अपनी जमीन भी नहीं बाकी, उनकी हुकूमत नहीं है, उनकी एम्बेसी नहीं है, उनका कुछ नहीं, एक शहर लेकर बैठे हैं, वो भी हजम नहीं हो रहा। और मैं ये बातें खुलकर इसलिए कर रहा हूं कि मेरे अपने ओपिनियन ही नहीं है, पूरी दुनिया के अक्वामे मुत्तहिदा यूएनए ने कहा है इसराइल को 1967 में जो तुम्हारा इसराइल था वहां वापस चले जाओ। लेकिन ये दादागिरी ऐसी है कि वो किसी की नहीं मानता, ना यूएनए की, ये सब चीजें दुनिया को मालूम है, फिर भी दुनिया ये कहती है इसराइल अपने डिफेंस में काम कर रहा है, अपने डिफेंस में काम कर रहा है। एक कुत्ते की मौत होती है तो पूरी दुनिया बिलबिलाती है, और यहां रोजाना हजारों फिलिस्तीनियों को कत्ल कर देते हो। तुम कत्ल भी करते हो तो चर्चा नहीं होता, हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम। यह हालात आज पैदा किए गए। मैं आप हजरात को यह बात कहना चाहूंगा, ये ईमान के मजबूत करने का वक्त आ चुका है। मेरे आका के फरमान पर यकीन करो, अल्लाह की मदद आती है और आकर रहेगी इंशाअल्लाह। और यह हालात आप देख रहे हैं। मैं एक बात और बताकर अपनी गुफ्तगू को समेटता हूं, कसरत से उनके लिए दुआएं करो, कसरत से दुआएं करो, और अपनी गलत आदतों से बाज आकर अल्लाह की बारगाह में मांगो। जाहिर सी बात है, हराम खाते हो और किसी के लिए दुआ करते हो, कहां दुआएं जाएंगी। अब जो बात रह जाती है ये कुछ दिनों के लिए है, वो भी इम्तिहान दे रहे, हम भी इम्तिहान दे रहे, ये इम्तिहान की घड़ी गुजरने वाली है, और कयामत के करीब मेरे आका का फरमान हक होकर साफ जाहिर होगा, साफ जाहिर होगा, पूरी दुनिया देखेगी। बाज रिवायात में है कि हजरत सुलेमान अलैहि सलाम की रिवायतें भी बयान की गई। क्या आपने फरमाया कि यहूदियों की एक रियासत कायम होगी और सिर्फ 50 साल के बाद, उनकी रियासत के कायम होकर 50 साल के बाद कयामत की बड़ी निशानियां सामने आ जाएंगी। अब वो हालात आ गए, चंद सालों की बात है, जितना खून बहाया था वो खून खत्म होगा, और खून शहीदा से सुबह बहारा आएगी, और एक दिन पूरी दुनिया देखेगी जब बैतुल मुकद्दस पर अल्लाहु अकबर की सदाएं गूंज रही होगी, और इमाम मेहदी का जहूर होगा, इमाम मेहदी आएंगे, और पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ इस्लामी परचम लहराएगा इंशाअल्लाह अज़ीम। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कयामत के करीब तुम देखोगे हर चीज यहूदियों के खिलाफ होगी, हत्ता के पत्थर भी तुम्हें कहेंगे यहूदी यहां छुपा हुआ है, पत्थर भी कहेंगे। और हुजूर ने फरमाया तो ये होकर रहेगा, होकर रहेगा, इसलिए उनकी ताकतों पर ना जाओ, उनकी कुव्वतों पर ना जाओ। आज जब एक छोटी सी जमात ने तुम्हारे डिफेंस सिस्टम को ललकार कर रख दिया है, वो वक्त भी आएगा जब खुदाए जलालो जबरूत, जलालो जबरूत वाले मालिक खुदा को, अल्लाह करीम को, जब ये दिखाना होगा कि अल्लाह ताला ईमान वालों की कैसी मदद करता है, तो वो दिन भी देखोगे जब कीड़े मकोड़े और हशरात की तरह जालिम हुकूमतें फना हो जाएंगी इंशाअल्लाह, वो वक्त आएगा। लेकिन आप तमाम हजरात अपने दिलों में रिक्कत तारी करें, अपने दिलों में उन गरीबों के लिए, उन मजलूमों के लिए, दुनिया क्या भोगती है इसकी तरफ ना जाओ। कौन क्या कहता है, इन जालिमों को उनके साथ खड़े होने में शर्म नहीं आती। आपको पता है या हमारे हिंदुस्तान में भी बहुत सारे आज निकले हुए सोशल मीडिया पर जंग कर रहे हैं, और इनको लगता है इसराइल के साथ खड़े। आपको पता है इसराइल एक ऐसी यहूदी रियासत है जो पूरी दुनिया के किसी भी धर्म को नहीं मानते, मुसलमानों के भी वैसी दुश्मन, हिंदुओं के भी दुश्मन, ईसाइयों के भी दुश्मन। इनको पता ही नहीं है, इनको लगता है वो हमारा साथी है, मुसलमानों को मार रहा है तो हमारा साथी है, जबकि वो साफ
इनकार करते हैं कि बुतों की पूजा करने वालों से हमारा कोई रिश्ता ही नहीं, वो यहूदी हैं। वो पूरी दुनिया में अपने आप के मुतालिक ये अकीदा रखते हैं कि अल्लाह ने हमको एक खास मिट्टी से बनाया और सारे इंसानों को कचरे से बनाया, सारी दुनिया को कचरे से और जानवरों के फुजले से बनाया और उनको एक खास जन्नत की मिट्टी से बनाया। और कुरान में ये जिक्र मौजूद है, अल्लाह फरमाता है उकालतिल यहूद नहनु अबनाउल्लाह व अहिब्बाउ, ए महबूब, ये यहूदी कहते हैं हम अल्लाह के बेटे हैं और अल्लाह के महबूब हैं। रब फरमाता है ए महबूब इनसे कह दे अगर तुम अल्लाह के बेटे और अल्लाह के महबूब हो तो मरने की तमन्ना करो क्योंकि अल्लाह से मिल जाए। लेकिन अल्लाह फरमाता है वलन यतमन्नाहु अबदा, वो मौत की हरगिज तमन्ना नहीं करते। यहूदियों के यहां जीने की हवस बहुत है और कुरान कहता है लव युअम्मरु अल्फ सनत, अगर उनको हजार साल की जिंदगी भी दी जाए तब भी वो मरना नहीं चाहते। यहूदी मरना नहीं चाहते। यही तो बात है मेरे अजीजों, दुनिया में और हम में फर्क ये है, वो कहते तो हैं हम अल्लाह के बेटे अल्लाह के महबूब लेकिन मरना नहीं चाहते। लेकिन मुसलमान का बच्चा बच्चा जज्बे शहादत में नजर आता है, वो हमारे नजदीक मौत कोई हादसा नहीं। हमारे बुजुर्गों ने तो हमें ये बताया है कफन कंधे पर लेकर चलना, मौत आए तो ओढ़ कर सो जाना, ये ना सोचना कि हादसा हुआ है बल्कि ये सोचना इधर आंखें बंद हुई उधर जियारत मुस्तफा हो गई, उधर मेरे रब से मुलाकात हो गई। मौला करीम की बारगाह में दुआ है जब तक जिंदा रहे इज्जत और ईमान के साथ जिंदा रखे। मौला गरीब फलस्तीनियों पर तू रहम फरमा, मजलूम फलस्तीनियों को आजाद फरमा। ऐ करीम अरहम रहीमीन, तूने फरमाया जब बंदा मुझे मुसीबत में पुकारता है मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ। ऐ मौला आज फिलिस्तीनियों से ज्यादा कौन मजलूम है, उनसे ज्यादा कौन मुसीबत में है और तुझसे ज्यादा कौन रहम करने वाला है। ऐ मालिक ओ मौला उन पर रहम की बारिशें फरमा, ऐ अल्लाह उन पर रहम की बारिशें फरमा और जालिम ताकतों को फना फरमा दे, उनको नीस तो नाबूद फरमा, उनको कैफर किरदार तक पहुँचा, इस्लाम और सुन्नियत का बोल बाला फरमा, कुफ्र और शिर्क का मुँह काला फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व असहाबी अजमाइन बिरहमतिका या